उर्दू टीचर के मज्जत सामिन असलमकुम उर्दू अदब में शोहरत की बुलंदियों को छूने वाली खातन अफसाना निगारों में एक अहम नाम असमत चुख्ताई का है असमत चुख्ताई एक निडर और माशरे का सामना कर सकने वाली खातून थी जिन्होंने नफसियाती अफसानों के जरिए कारीन को चौका के रख दिया उसका अंदाज इस क़दर बेबकाना होता था कि अक्सर कारीन इस बात पर यकीन रखने को तैयार ही न थे कि ये कोई खातून मुसन्फा है बल्कि सब उन्हें मर्द मुसन्फ़ समझते थे उन्होंने खुवान की नफसियात की अक्कासी कुछ ऐसे अंदाज से की खातन हल्कों में वो घर की भेदी के नाम से मशहूर हो गई। असमत चुख्ई ने मगरबी मुसनफिन का गहरा मतलब किया था चूँकि मग़रब में आजादी इजहार की आज़ादी है और हर इंसान अपने ख्याल का खुल कर इजहार कर सकता है असमत चु्तई ने वही अंदाज उर्दू में अपनाया इसलिए उनकी बेबकाना अंदाज पर उंगलियाँ भी उठाई गयी और सख्त तनकीद का निशाना भी बनाया गया खातून होने के बावजूद उन्होंने नफसियाती अफसाने लिखना तर्क न किया और बहादुरी के साथ की तनकीद बर्दाश्त करती रही सादत हसन मंटू की तरह असमत चुख्ई भी तरक्की पसंद तहरीक ऐसी मुतासर थी शुरू में तरक्की पसंदों ने उनकी तहरीरों को सराहा लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जब उन पर तनकीद शुरू हुई तो तरक्की पसंदों ने भी अपना हिस्सा डालना शुरू किया और उन पर दिल खोल कर तनकीद की औरत होने की हैसियत ऐसी असमत चुख्ई ने औरतों की नफसियात को सामने लाने की सई की ताहम बाजी बातों में वो तमाम हदें पार करती हुई नजर आती हैं जैसा कि उनके अफसानों के मौजूद में औरतों की, की फितरत का हिस्सा है इसलिए असमत चुखताई ने इस हकीकत के बारे में खुलकर लिखा है उन्होंने गैर शादी शुदा औरतों की नफसियात और जज्बात की अक्का के साथ साथ हमारे माशरे के मर्द हजरा की नफ्सिया पहलुओं को भी बारीकी के साथ पेश किया है मुख्तर ये है की उन्होंने इंसानी नफसियात तो जज्बात के हवाले से खुलकर बेबाकी के साथ बात की यहाँ तक के मर्द लिखारियों को भी पीछे छोड़ दिया असमत चुखताई ने अपनी इनफिरादियत और नफसियाती तहरीरों से जिंदगी में भी लोगों को बढ़ते हैरत में डाल दिया और मरने के बाद भी उन्होंने अपने लिए इनफिरादियत की राह निकाली उन्होंने वसीियत की मुझे दफन करने की बजाय जला दिया जाए लिहाजा उनकी वसीियत के मुताबिक उनकी वफात के बाद उनकी लाश को जला दिया गया